भगवान की मूर्ति पीती है गुड़ का पानी और मूर्ति से आती है गरारे की आवाज। आंध्र प्रदेश के मंगलागिरी की पहाड़ियों पर मौजूद नरसिंह स्वामी मंदिर एक चमत्कारिक मंदिर है। ऐसा कहा जाता है कि ये मंदिर जिस पहाड़ी पर बनाया गया है वहाँ पर माता लक्ष्मी ने तपस्या की थी। इस मंदिर में नरसिंह भगवान की मूर्ति के रूप में धातु से बना भगवान का मुख ही स्थापित किया गया है। यहाँ प्रसाद के तौर पर भगवान के मुख में गुड़ का पानी पिलाया जाता है और जब ये पानी अंदर जाता है तो भगवान के मुंह से गरारे करने की आवाज आती है। हैरानी की बात है कि गुड़ का मीठा पानी चढ़ाने के बावजूद भी इस मंदिर में एक भी चींटी नहीं दिखती है। जब भगवान को गुड़ का पानी चढ़ाया जाता है तो कुछ पानी बाहर भी आता है जिसे श्रद्धालुओं को प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। गुड़ के पानी को स्थानिक लोग अपनाकम भी कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये मंदिर किसी ज्वालामुखी पर मौजूद है और जब गुड़ का पानी मूर्ति से अंदर जाता है तो वो ज्वालामुखी में मौजूद सल्फर को निष्क्रिय करता है और ज्वालामुखी के विस्फोट को रोकता है। ये तो नरसिंह भगवान का चमत्कार है। तो आओ सब मिलके बोले जय नरसिंह भगवान।